अज़ पूर्म विराम आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पूर्म विराम में आज कारीकरम मेरी तरफ से नहीं है आज फर्माइशी कारीकरम करेंगे आज तक आपने फर्माइशी गीत सुने होंगे आज पहली बार आप सुनेंगे कि फर्माइशी कविताएं भी होती है आज फर्माइश आई है नंद लाल मिष्र जी द्वारा वह चाहते हैं कि भवाणी मिष्र जी द्वारा रचित घर की याज सुनाई जाए सबसे पहले बात करेंगे भवानी मिश्र जी की अगर भावनाओं को शब्दों में पिरोने की कला किसी को आती है तो वह भवानी मिश्र कहलाएगा क्योंकि उनकी कविताओं में भावना इतनी है कि आप एक बार घुस गए तो निकलना बहुत मुश्किल है उन्ही कवि की घर की याद आज मैं आपको सुनाने वाला हूँ जो कुछ इस प्रकार है आज पानी गिर रहा है बहत पानी गिर रहा है रात भर गिरता रहा है प्रान मन गिरता रहा है अब सवेरा हो गया है ठीक से मैंने न जाना बहुत सो कर सिर्फ माना क्योंकि बादल की अंधेरी है अभी तक भी घनेरी अभी तक चुप चाप है सब रात वाली चाप है सब गिर रहा पानी जरा जर हिल रहे पते हरा हर बहर ही है हवा सर सर कापते है काण थर थर बहत पानी गिर रहा है घर नजर में ये तिर रहा है घर की मुझसे दूर है जो घर खुशी का पूर है जो घर की घर में चार भाई माई के में बहीन आई बहीन आई बाप के घर हाई रे परिताप के घर आज का दिन दिन नहीं है क्योंकि इसका छिन नहीं है एक छिन सो बरस है रे हाई कैसा तरस है रे घर की घर में सब जुड़े हैं सब की इतने कब जुड़े हैं चार भाई चार बहने भुजा भाई प्यार बहने और मा बिन पढ़ी मेरी दुख में वह गड़ी मेरी मा की जिसकी गोद में सर रख लिया तो दुख नहीं फिर मा की जिसकी इसने है धारा का यहां तक भी पसारा उसे लिखना नहीं आता जो की उसका पत्र पाता और पानी दिल रहा है घर चतुर दिक घिर रहा है पिता जी भोले बहादुर ब्रजभुज नवनीत साउर पिता जी जिनको बुढापा एक सणिक भी नहीं यापा जो अभी भी दोड जाए जो अभी भी खिल खिलाए मौत के आगे नहिच के शेर के आदे नबिच के बोल में बादल गरजता काम में जंजा लरजता आज गीता पाथ करके दंड दो सो साथ करके खूब मुगदर हिला लेकर मूठ अपनी मिला लेकर जब की नीचे आए होंगे नेन जल से छाए होंगे आए पानी गिर रहा है घर नजर में तिर रहा है चार भाई चार बहिने भुजा भाई प्यार बहिने खेलते या खड़े होंगे नजर उनको पड़े होंगे पिता जी जिनको बुढ़ा पा एक सणक भी नहीं व्यापा रो पड़े होंगे बराबर पांचवे का नाम लेकर पांचवा हूं मैं अभागा जिसे सोने पर सुहागा पिता जी कहते रहे है प्यार में बहते रहे है आज उनके स्वर्ण बेटे लगे होंगे उने हेठे क्योंकि मैं उन पर सुहागा बांध बैठा हूं अभागा और माने कहा होगा दुख कितना बहा होगा आँख में किस लिए पानी वहां अच्छा है भवानी वह तुम्हारा मन समझ कर और अपना पन समझ कर गया है सो ठीक ही है यह तुम्हारी लीक ही है पाओं जो पीछे हटाता कोक को मेरी लजाता इस तरह हो नकचे रो पढ़ेंगे और बच्चे पिता जी ने कहा होगा हाई कितना सहा होगा कहा मैं रोता कहा हूं धीर मैं खोता कहा हूं गिर रहा है आज पानी याद आता है भवानी उसे भी बरसात प्यारी रात दिन की जड़ी जारी खुले सिर नंगे बदन वह घूमता फिलता मगन वह बड़े बाड़े में की जाता बीज लोखी का लगाता तुझे बतलाता की बेला ने फलानी फूल जेला तु की उसके साथ जाती आज इस से याद आती मैं न रोंगा कहा होगा और खिर पानी बहा होगा द्रिश इसके बाद कारे पाँचवी की याद कारे भाई पागल वहीन पागल और अम्मा ठीक बादल और भोजी और सरला सहज पानी सहज तरला सर्म से रो भी न पाएं कूब भी तर छट पटाएं आज ऐसा कुछ हुआ होगा आज सब का मन चुआ होगा आज पानी ठंगाया है मन नहायत नम गया है एक से बादल जमे हैं गगन भर फैले नमे हैं धेर है उनका न फाके जो कि किर्णे जोके जाके लग रहे हैं मुझे यू मा की आंगन लीप देजों मा के आंगन लीप देजों दगन आंगन की लुनाई दिशा के मन में समाई दशा दिशा चुप चाप है रे स्वस्त मन की चाप है रे जाड आंखे बंद करकर सास स्थिर मंद करके हिले बिन चुप के खड़े हैं शितिजपर जैसे पड़े हैं एक पंची बोलता है घाउर पे खोलता है आदमी के उल बेचारे किस लिए इतनी त्रशारे तू जरा सा दुख कितना सह सकेगा क्या कितना और इस पर बस नहीं है बस बिना कुछ रस नहीं है हवा आई उड चला तू लहर आई मुड चला तू लगा जटक तूट बैठा गिदा नीचे फूट बैठा तू की प्रिय से दूर होकर वह चलारे पूर होकर दुख भर क्या पास तेरे आसु संचित हास तेरे पिता जी का वेश मुझ को दे रहा है क्लेश मुझ को देहे एक पहाड जैसा मन की बढ़ का जाड जैसा एक पत्ता तूट जाए बस की धारा फूट जाए एक हल की चोट लगले दूद की नधी उमगले एक टहनी कम न हो ले कम कहां की खम न हो ले ध्यान कितना फर्क कितना डाल जितने जड़े उतनी इस तरह का हाल उनका इस तरह का खाल उनका हवा उनको धीर देना यह नहीं की चीर देना हे सजीले हरे सावन हे की मेरे पुन्य पावन तुम बरस लोवे न बरसे पाँच वे को वे न तरसे मैं मजे में हूँ सही है घर नहीं हूँ बस यही है किन्तु यह बस बड़ा बस है इसी बस से सब विरस है किन्तु उनसे यह न कहना उन्हें देता धीर रहना उन्हें कहना लिख रहा हो उन्हें कहना पढ़ रहा हो काम करता हूँ कि कहना चाहते हैं लोग कहना मत करो कुछ शोक कहना और कहना मस्त हूँ मैं कातने में व्यास्त हूँ मैं वजन सत्तर सेर मेरा और भोजन धेर मेरा कूदता हूँ खेलता हूँ दुख डट कर झेलता हूँ और कहना मस्त हूँ मैं यू न कहना अस्त हूँ मैं हाई रे ऐसा न कहना है कि जो ऐसा न कहना कहना देना जागता हूँ आदमी से भागता हूँ कहना देना मौन हूँ मैं खुद न समझू कौन हूँ मैं देखना कुछ बक न देना उन्हें कोई शक न देना हे सजीले हरे सावन है की मेरे पुन्य पावन तुम बरस लोवे न बरसे पाचवी की याद न तरसे आज पानी गिर रहा है बहत पानी गिर रहा है रात भर गिरता रहा है प्रामन गिरता रहा है अ हुआ है अ ही बहत वाई वाई गिरता रहा है मनण जरक रहा है